मौसम तो खराब ही है और गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है। हिंदी में बोल रहे हैं, रुक ना जा रहे हिंदी में बोल रहे, गढ़वाली हो ना, गढ़वाली में बोल रहे हैं। अरे कब बोल पाए हम भी तो कभी कभी बोल रहा हूँ भी। सब आ रहे यहाँ पे जो पुल टूट रखा था बीच में रुद्रनाथ यात्रा में, तो उस पुल के रास्ते जाते हुए सभी यात्री एक छिलका ऊपर भगवान को रखा सर नमक भी इधर इधर जूम कर। नमक ये वाला किसका घर का है? ये कोई पिसा हुआ तो मिक्सी का पिसा हुआ है ना, ये सिलबट्टे का है सर। किसको नहीं मिला? नहीं थोड़ा वेट कर यार। प्रिया प्रिया को भी दो। नहीं आप भी दो। यहाँ सबको घुमा दे यार मेरी। चर्चा करें। यहाँ पे हम लोग ककड़ी का आनंद लेते हुए अनार से ऊपर के धार में ककड़ी का आनंद लेते हुए सभी अभी दादी मिठू
हम यहाँ पे 8 लोग हैं। हम कल गोपेश्वर से रुद्रनाथ के लिए चले और आज हम वापस आ रहे हैं। रुद्रनाथ से वापस आने का सफर और गोपेश्वर से रुद्रनाथ जाने तक का सफर बहुत ही अविस्मरणीय रहा है। इसे हम कभी नहीं भूलेंगे। वीओ बोल चालूची हम रुद्रनाथ जाए थे और इको सफर हम बहुत बड़ा लाग्यू हमें लागू साक्षात महादेव दर्शन वेग हमो और हम धन्य वेगा और हम तक जितने भी साथी आए थे इसी सब बहुत बड़ा अच्छी व्यवहार हुई और खासकर नरेंद्र। हम सभी 8 लोग रुद्रनाथ गए थे, 9 होने थे और एक कोई दोस्त नहीं आई सब है एक नहीं आई। जिक्र कर चिल्ला मैंने जिक्र कल हम गोपेश्वर रोज मॉर्निंग में 6 बजे निकले और रुद्रनाथ पे हम पहुँचे लगभग 6 बजे। 21 किलोमीटर का सफर हमने किया। झांस वापस ले जाएंगे क्या आप यहाँ से? अरे रात को नरी और में बनाएंगे कड़ी चावल।